जो फॉरेस्ट रिस्टोरेशन है एक पावरफुल टूल है कि हम कमिट कर सकें डिफॉरेस्टेशन को, प्रिजर्व कर सकें प्लांट्स के ग्रीन लंग्स को। एंड फॉरेस्ट जो कवर करते हैं ना 30% ऑफ द लैंड्स एरिया को, बट दे आर डिसअपीयरिंग एट अलार्मिंग रेट, लॉगिंग और दूसरी ह्यूमन एक्टिविटीज़ की जगह से। फॉरेस्ट रिस्टोरेशन इनिशिएटिव इन्वॉल्व जैसे कि प्लांटिंग ट्रीज हो गए, रिहेबिलिटेटिंग डिग्रेडेड लैंड होगी, और इम्प्लीमेंट करना सस्टेनेबल मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस को। रिस्टोर फॉरेस्ट प्रोवाइड करते हैं हैबिटेट डाइवर्स वाइल्ड लाइफ के लिए, प्रोटेक्ट करते हैं वाटरशेड्स को, और कंट्रीब्यूट करते हैं कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन में। हेल्प कर सकते हैं कि हम कैसे कम्बेट करें क्लाइमेट चेंज को। जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो इंडिविजुअल है ना, वर्ल्ड वाइड एक्टिवली इंगेज हैं फॉरेस्ट रिस्टोरेशन एफर्ट्स में, वर्क कर रहे हैं टुवर्ड ग्रीनर और मोस्ट सस्टेनेबल फ्यूचर की तरफ।